सब्सक्राइब कीजिए अनिस हेल्थ यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं हेल्थ से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि हमारे यूट्यूब चैनल पे एक से बढ़कर एक हेल्थ रिलेटेड वीडियोस आते रहती है। आज हम ऐसी ही एक ड्रॉप के बारे में बात करेंगे जो आप सभी जानते ही होंगे कि ये बच्चों के लिए ड्रॉप इस्तेमाल होते हैं, और उसमें से एक ड्रॉप मैं आपके पास लेकर आया हूँ। ये काफ़ी दिलचस्प मालूमात हो सकती है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अच्छी लगती है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। दोस्तों, अल्केम कंपनी का ये ब्रांड है, एक प्रोडक्ट है जो बच्चों के अंदर जो है तो खांसी जो हो जाती है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करता है होता है। लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट इसके अंदर है, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर है, और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं ग्योसफिन फ्लेवर इसके अंदर बेस करता है। ये अल्केम कंपनी ने बनाया है। 15 मिली के अंदर ये आता है, यानी 15 ml का ये ड्रॉप आता है। इसके पैकेट के अंदर एक ड्रॉपर और एक बॉटल है जिसके अंदर जो है तो लिक्विड फॉर्म में जो तो खांसी की दवा होती है। सस्ता है और आसानी से आपको हर मेडिकल स्टोर के अंदर ये मिल जाएगा। दोस्तों, जो कोफेसिल कॉफ क्लियर LS की के लिए इसका नाम है, और ये शेड्यूल H के अंदर आता है। और अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो डॉक्टर की सलाह इसके अंदर बिल्कुल लेने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आप ये बच्चों को दे रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपके बच्चे के लिए डेंजर साबित हो सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट भी है और इसके फ़ायदे भी है। तो सबसे पहले हम इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करेंगे इसके फ़ायदों के बारे में, इसको किस तरह से इस्तेमाल करें और किसके लिए इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कॉफ क्लियर LS जो ड्रॉप है इसके अंदर लियोसाल्बुटामॉल है। तो इसको देखते हुए मैं आपको बता दूं ये एलर्जिक कफ के लिए या फिर एलर्जिक जो सर्दी हो जाती है उसके लिए बेहतरीन है। और इसके साथ पैरासीटामोल अगर कभी कंटेंट दे देते हैं तो सर्दी जुकाम बुखार खांसी के लिए ये जो है तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है। और एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर इसको ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो बच्चे के अंदर जो है तो नींद आ सकती है, रैशेस हो सकते हैं, वोमिटिंग यहाँ पर हो सकती है, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो अनवांटेड साइड इफ़ेक्ट भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। ऐसे साइड इफ़ेक्ट जो मेडिकली रिपोर्टेड नहीं किए गए वो भी यहाँ पर देखने को इसके इस्तेमाल के बाद देखने को आपको मिल सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि इसको जब भी आप इस्तेमाल करें तो डॉक्टर की सलाह इसके ऊपर जो है तो ज़रूर ले लें। डोसेज की फॉर्म की अगर बात की जाए तो इसको इन्फेंट से लेकर एक 6-7 महीने के बच्चे तक इसको दे सकते हैं। सबसे पहले जो तो डिपेंड करता है कि कितना सफरिंग है, बच्चे को कितना कफ है, और उसके हिसाब से भी इसको दिया जाता है। बहुत बार वेट के हिसाब से भी इसको दिया जाता है, तो बच्चे का वेट अगर डिपेंड करता है 1 ड्रॉप पर केजी पर के हिसाब से भी इसको हम दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें जो तो ड्रॉपर और डोसेस बराबर होने चाहिए, जिसकी वजह से जहाँ पर डॉक्टर की सलाह हम आपको फिर एक बार सजेस्ट करेंगे कि इस ड्रॉप को लेने से पहले भी डॉक्टर की सलाह आप ले सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। और मैं आपको ख़ास बात एक बता दूं कि आपको अगर दिलचस्प मालूमात हासिल करनी है वीडियो ड्रग